नमस्कार। आज हम बात करेंगे यूरोप के एक बेहद खूबसूरत देश नॉर्वे के बारे में। नॉर्वे स्कैंडिनेविया का एक हिस्सा है जो अपनी लंबी फिजोर्ड्स, उत्तरी रोशनी और शांतिपूर्ण जीवन शैली के लिए जाना जाता है। राजधानी है ओस्लो, जो एक आधुनिक शहर है लेकिन प्रकृति से घिरा हुआ। नॉर्वे की शिक्षा और हेल्थ केयर व्यवस्था दुनिया भर में बेहतरीन मानी जाती है। और हाँ, अगर आप नॉर्दर्न लाइट्स देखना चाहते हैं तो नॉर्वे आपके लिए एक सपना साबित हो सकता है। तो चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में।